वेलकम बैक टू प्रिंस की रसोई। आज मैं आपके लिए लेमन ग्रास टी की रेसिपी लेकर आई हूँ। लेमन ग्रास जो है वो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है और ये हमारे मेटाबॉलिज्म को भी स्ट्रॉन्ग करती है। इसमें विटामिन ए और सी भरपूर मात्रा में होता है जो हमारे बालों और स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारे इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करें। तो फ्रेंड्स, लेमन ग्रास टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन रखा है गैस पर, यानी एक भगोना रखा है। इसमें मैंने 2 कप पानी डाला है और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। और इसमें अभी हम हल्का सा उबाल आने देते हैं। अब इसमें हल्का उबाल आने लगा है। अब मैं इसमें ये लेमन ग्रास जिसको मैंने बांध लिया है उसको मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसके साथ ही मैं यहाँ पर 1/2 इंची अदरक डाल रही हूँ, यानी जिंजर। और ये मैंने यहाँ पर 3 ग्रीन कार्डेमम लिए हैं, यानी हरी इलायची, वो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। इसको मैंने आगे से खोल दिया है। और कुछ इसमें मैं पुदीना की पत्ती ऐड कर रही हूँ। 3 से 4 पत्ती आप इसमें ऐड कर लें, यानी मिंट लीव्स। और इसको हम अब अच्छे से उबाल आने देंगे। अब इसमें 2 से 3 उबाल अच्छे से आ चुके हैं। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करती हूँ और इसको हम एक छलनी की हेल्प से छान लेते हैं। अब इसे सीव करने से पहले मैं इसमें 1/2 टीस्पून हनी ऐड कर रही हूँ। आप अगर हनी नहीं ऐड करना चाहते तो आप इसमें जैगरी भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही अब हम इसको इस पर छान देते हैं। और इसको इसी चम्मच से अच्छे से स्टर कर लेते हैं। और इसमें मैं थोड़ा सा लेमन भी ऐड कर रही हूँ, यानी नींबू का रस। आप अगर ये नहीं डालना चाहते तो आप ना डालिए, ये ऑप्शनल है। तो फ्रेंड्स, हमारी ये लेमन ग्रास टी बनकर बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। तो फ्रेंड्स, मैं अपनी एक नई रेसिपी के साथ फिर से आती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।